इन दोनों समस्याओं के बावजूद फैकल्टी जिसमें ब्राजील से हैं, यूरोपियन कंट्रीज से हैं, जापान से हैं, कोलोरेक्टल सर्जरी के विषय पे अपना व्याख्यान देंगे और अपनी नेशनल फैकल्टी यहाँ पे बुलाए थे और ते जा रहे हैं। करीब करीब 30% लोग यहाँ पे अभी जमा हो चुके हैं। एक ऑपरेटिव वर्कशॉप, शल्य चिकित्सा सम्मेलन भी साथ में रखा गया है जिस जो कम्प्लीट नहीं हो जाते हैं। इसमें कम से कम 11 ख्यातिलब्ध सर्जन जो है वो अपनी छत्तीसगढ़ में इससे पहले कहीं नहीं हुआ है, जिसमें इतने सारे इंटर है। तो छत्तीसगढ़ का इतिहास अगर पूर्व एमपी के हिसाब से भी देखा जाए तो साथियों स्थिति ये है कि आज तक भी अभी तक भी लोग लगातार इसमें शामिल होने के लिए आतुर हैं और रोज यहाँ पे एक बहुत बड़ी उपलब्धि है बिलासपुर शहर के लिए और छत्तीसगढ़ राज्य के लिए। जैसे हेपेटाइटिस होता है जिसको हम साधारण शब्दों में जॉन्डिस के, तो सब्जेक्ट हम लोग का बना सुपर स्पेशलिटी सब्जेक्ट है ये। अभी भारत में रह के मैं आगे बोलूंगा डॉक्टर देवेंद्र सिंह जी को कि वो इसके विषय में सम्मेलन के विषय में और जानकारी आप लोगों। धन्यवाद डॉक्टर भट्टिया साहब, आप सभी का स्वागत है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में। शहर की प्रगति के कई सारे पैमाने होते हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं, कुछ अच्छी सड़कें होती हैं, अच्छे भवन होते हैं, अच्छे मार्केट्स होते हैं। मैं यहां पर कॉन्फ्रेंस करें, अपना ज्ञान बांटे, अपनी टेक्निक्स, तो और भी ऐसा होता है कि यहां के भी डॉक्टर यहां के जो स्पेशलिस्ट होते हैं वे बाहर जाते हैं, सम्मेलनों में शामिल होते हैं और ज्ञान बांटते हैं। तो बिलासपुर ज्ञान की देवी की पूजा होने वाली है और इन्हीं दिनों में ऐसा एक थोड़े से एरिया के बारे में बहुत ज्यादा ज्ञान बांटने वाली है। जब ये हाईली स्पेशलाइज्ड टॉपिक साइज बट ऑन द सेम पेशेंट्स एंड सो इट्स माय फिफ्थ टाइम नाउ और इवन सिक्स्थ टाइम इन इंडिया टू बी ऑन दीज कॉन्फ्रेंसेस एंड एवरी ईयर आई मस्ट से द कॉन्फ्रेंस गेट्स बिगर एंड मोर इम्पोर्टेंट एंड दिस ईयर इज वेरी स्पेशल बिकॉज वी आर लॉट ऑफ very famous people from all over the world, especially from Europe, the president of the European Society and all these famous people, real famous people in the surgical field. And so I think for such a quite small town like Bilaspur, it's a huge honor to have these interesting people on this conference. And it's a real WorldCon, I mean it's called World Conference, and this year, I must say, it's a real world conference of this colorectal surgery. So I'm very proud to be here. I love India because it's my, it's already the sixth time and it's always very interesting and different from our place. But Dr. Sanjay, he was at my conference last year in Berlin, and so it's more and more we get this nice exchange. So thank you very much. We are accepting Indian surgeons for training in my center and my previous workplace, Taito University. And after that, I'm keeping friendship with so many Indian surgeons and their families too. Actually, my son and Dr. Utkrant Kulekar in Pune's son are good friends now. Both of them are not surgeons. My son is working for the Ministry of Finance in Japanese government, and he is running in Oxford. And UK, Utkrant's son, I was five friendship in Japan and India. And in Japan, the most frequent cancer in Japan nowadays is colorectal cancer. In Japan, so long time, the stomach cancer was a leading cancer. It has changed completely. And it's a great honor to be here to participate in this colorectal surgery conference. And tomorrow, I will demonstrate, I will show you how I am training my students in Kameda Medical Center. And one of the excellent students is Dr. Honjo. He is still young, in the mid-30s, but he is the leading colorectal surgeon now. And that's why I brought him to introduce him to you.
And I really wish all of young colorectal surgeons here in India keep friendship with Honjo and stimulate each other. And if you are interested in Kameda Medical Center, which is a leading hospital in Japan, the most strong migrant hospital in Japan, please come to Kameda Medical Center. Until several years ago, we, Kameda Medical Center, accepted Indian surgeons with free accommodation up to 30 days. But nowadays, India is much richer country than Japan. So we stopped the free accommodation. You have to pay 2,000 yen each day. But it's still cheaper to Indian peoples nowadays. I'm waiting for you or your sons and your daughters in Kameda Medical Center with Honjo. Thank you. Any particular reason? He's asking why the land of samurai is suffering from colorectal cancer so much. To achieve a good balance, education, the education and smooth operation. Thank you for inviting me. I'm looking forward to taking part in this conference from tomorrow. Thank you. Thank you. Thank you. बिलासपुर में इस कल से अगले तीन दिनों के लिए बिलासपुर में कोलोरेक्टल सर्जरी की अंतर्राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया है। इसमें देश और विदेश के करीब करीब 100 एक्सपर्ट्स यहां आकर कोलोरेक्टल सर्जरी के विषय में परिचर्चा करेंगे और अपने सर्जिकल स्किल्स का डिमॉन्स्ट्रेशन भी करेंगे, यहां सर्जरी सिखाएंगे भी। कुछ हर साल ऐसा होता है, कुछ न कुछ नई तकनीकें बनती हैं और वो तकनीकें जो कामयाब होती हैं वो आकर सिखाई जाती हैं ऐसी बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसेस में। इन्हीं में से कुछ अच्छी और नई तकनीकें यहां पर कोलोरेक्टल सर्जरी की दिखाई जाएंगी, जो कल एक वर्कशॉप का आयोजन किया गया है अपोलो हॉस्पिटल के ऑपरेशन थिएटर में। वहां पर कुछ जटिल केसेस ऐसे होंगे जिनका ऑपरेशन किया जाएगा और उसे सैटेलाइट के माध्यम से ट्रांसमिट किया जाएगा एक होटल में, मैरियट होटल में। वहां पर हॉल में लगभग 500 के आसपास सर्जन हमारे बैठे होंगे जो पूरे देश के कोने कोने से आए हुए हैं और वो बड़े पर्दे पर उन सभी सर्जरी को देखेंगे और उसमें फिर आपस में बातचीत करके, इंटरेक्शन करके इसके बारे में और बारीकियां जानेंगे। इससे फायदा क्या होने वाला है? ये एक ऐसे नुमाइश नहीं है, इससे आखिरकार मरीजों को फायदा ही होता है। फायदा यह होता है कि जो नई स्किल्स डेवलप करते हैं, जो नई चीजें पता लगती हैं, उनसे जो जटिल ऑपरेशंस होते हैं जिनके लिए कई बार मरीजों को बाहर जाना पड़ता है, दूसरे शहर जाना पड़ता है, बड़े शहर जाना पड़ता है, जहां पर जाहिर है कि यही चीजें बहुत महंगी हो जाती हैं, जिनमें न सिर्फ सर्जरी का खर्च ज्यादा होता है बल्कि आने जाने का, रहने का, इन चीजों की जटिलताएं भी रहती हैं, इनके खर्च भी होते हैं। अब इन चीजों से बचेंगे, हमारे यहां के जो लोग हैं, जो मरीज हैं, उनकी आर्थिक स्थिति इतनी मजबूत नहीं है कि हर व्यक्ति इतनी दूर जा पाए, तो वो जब यहां ऐसी सर्जरी करवा पाएंगे और हमारे सर्जन जो यहां पर सीखेंगे वो कर पाएंगे, इससे आखिरकार हमारे न सिर्फ हमारे बिलासपुर के बल्कि आसपास के और पूरे छत्तीसगढ़ राज्य की जनता को फायदा ही होने वाला है। और इस तरह की मेडिकल एजुकेशन के जो प्रोग्राम्स होते हैं ये हमारा आगे और भी करने का इरादा है, लेकिन ये हमारे शहर के लिए एक बहुत बड़े गर्व की बात है कि इस लेवल का आयोजन हम कर पाए हैं। इसके लिए डॉक्टर डांडारिया विशेष बधाई के पात्र हैं क्योंकि कोलोरेक्टल सर्जरी में इनका बहुत अच्छा काम रहा है और देश विदेश में भी ये बहुत सारी ऐसी कॉन्फ्रेंसेस में, मीटिंग में जाके अपने स्किल का मुजाहिरा कर चुके हैं पहले, और यहां भी ये भी और जो हमारे देश विदेश के सर्जन आए हैं ये सब मिलकर ऐसी सर्जरी को करेंगे। और मुझे पूरा विश्वास है कि ये कॉन्फ्रेंस एक बहुत सक्सेसफुल कॉन्फ्रेंस होने वाली है। आप सबकी सहायता हम इसलिए चाहते हैं कि आप ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इस बात को पहुंचाएं कि हमारे यहां के डॉक्टर, हमारे यहां के सर्जन नई स्किल्स को सीखने में, जानने में आतुर हैं और इससे आखिरकार हम सभी को फायदा होने वाला है। ये जो कॉन्फ्रेंस है, बिलासपुर बोलिए या छत्तीसगढ़ बोलिए, हमारे इस अंचल के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि है जिसमें इतने सारे ख्यातिलब्ध, विश्व के ख्यातिलब्ध सर्जन्स, विदेशों के सर्जन्स तो बिलासपुर में बहुत ख्याति रहती है या हमारे देश में बहुत ख्याति रहती है, लेकिन हमारे पास
जो सर्जन आ रहे हैं इसमें कम से कम 50 सर्जन ऐसे हैं जिनकी विदेशों में ख्याति है अपने अपने कारणों से। ये लोग सब लोग आ रहे हैं और अपना व्याख्यान देंगे, अपनी कला का प्रदर्शन करेंगे, हमें सिखाएंगे। इससे डेफिनेटली ऐसा तो ये सभी का कहना सही है कि भाई डॉक्टरों का फायदा हो रहा है इसमें, ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन डॉक्टर फिर भी अपने ऊपर तो ये सब प्रयोग नहीं कर सकता ना। जाएगा अल्टीमेटली ये सब ट्रांसफर किसको होगा? पेशेंट को ट्रांसफर होगा। डिजीज क्या है और ये कहां पर होती है और अभी तक भारत में क्या स्थिति? भारत में स्थिति ये है सर कि गुदा रोगों की हालत ये है कि 70-80% इंसानों को गुदा रोग कुछ ना कुछ अपने जीवन काल में होना ही है, ये तय है। इसमें से मात्र 1% ऐसे निकलते हैं जिनको ऑपरेशन की जरूरत पड़ती है, 10% ऐसे रहते हैं जिनको कुछ ना कुछ मेडिकल या सर्जिकल कंसल्टेशन की जरूरत पड़ती है, ये तय। सबसे पहला रीजन तो खान पान का है, दूसरा फिर मल त्याग की आदतें हैं। कई लोगों की आदत होती है बहुत लंबे समय बैठना या ताकत लगाना। कई लोग ये धारणा कर लेते हैं कि हमको भाई जो मल त्याग हो रहा है वो इसी तरह का होना चाहिए। उस धारणा के तहत भी जो प्रयास किए जाते हैं मुख्यतः यही कारण रहते हैं। इसके बाद फिर जो कारण होता है वो ये है कि जो कई अत्यधिक मिर्चा खाते हैं। मलद्वार तरफ का जो अंदर की स्किन होती है, जो अंदर की चमड़ी होती है, वो काफ़ी नर्म किस्म की होती है। उसमें किसी भी प्रकार की बहुत ज़्यादा मिर्चा या कोई और तरह का उसमें एजेंट पड़ने से वहाँ पे बहुत तकलीफ होती है और इस तरह से धीरे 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 गड़बड़ होती है। बहुत लोगों का ये भी देखा गया है कि वो लैट्रिन मल त्याग अच्छे से हो जाए इसलिए जुलाब वाली दवाइयाँ रोज में लेते रहते हैं। इनकी जो है ये पूरी की पूरी बड़ी आंत खराब हो जाती है। नहीं, ऐसा विशेष कुछ नहीं, बल्कि ऐसा समलैंगिकों में कहा जाता है कि उनके बवासीर की समस्या थोड़ा कम होती है। ये जुलाब पर ये जो चूड़ जो है मतलब गायब चूड़ जैसा, ये तो नुकसानदेह कहने का मतलब है? जी हाँ जी हाँ, ये ऐसे कोई कभी ऐसे 10 दिन में एक बार ले लेता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कई लोगों की आदत पड़ जाती है कि यार हम रोज 2 चम्मच खाएंगे, उसके बिना तो हमको संतुष्टि नहीं होगी, उनके लिए नुकसान है ये। जी, जी।